यहाँ पे बहुत ही खतरा भी हो सकता है, कुछ जंगली जानवर मिल सकते हैं। तो यहाँ से ऐसे दरवाजे होते हैं, बड़ी यूनिक टाइप्स। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल सन ऑफ ब्लॉगर। और ये जो ब्लॉग रहने वाली, जैसे मैंने आपको बताया था, मैं आपको इस ब्लॉग में होम टूर देने वाला हूँ। एंड अगर आपने मेरी पहली ब्लॉग नहीं देखी है जिसमें मैंने ट्रैवल किया है दिल्ली टू बिहार, पहले आप वो वीडियो देखना, जो डिस्क्रिप्शन है मैंने ऑलरेडी लिंक में डाल दिया है। और फिर उसके बाद यहाँ पर आना, क्योंकि मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ अपने विलेज का होम टूर छोटा सा, जो कि एंड मेक श्योर आप मेरे जो इस होम टूर को कुछ बड़ा प्राइम होम नहीं समझ रहे होगे। एक छोटा सा घर है, सो मैं आपको वही दिखाने वाला हूँ, इतना कुछ है नहीं। तो बिना टाइम वेस्ट कर शुरू करते हैं। उससे पहले हम शुरू करें, आप चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। सो लेट्स स्टार्ट। अभी सुबह के बज रहे हैं 6 और दादी जी ने हमारी जो ये यहाँ वाली, एक्चुअली हमारे 2 घर हैं, एक तो यहाँ पर है और एक वो वाला जहाँ आपको येलो वाला दिख रहा है ना, वो। तो यहाँ पर तो सिंपली नीचे 2 शॉप्स हैं, एक इस तरफ एक इस तरफ, और ऊपर भी 2 शॉप है, एक इस तरफ एक इस तरफ, और कुछ ऐसा दिखता है ये। और ऊपर छत है, तो हम चलते हैं ऊपर जल्दी से। अभी शॉप्स बंद हैं क्योंकि सुबह हो रही है एकदम। एंड यहाँ पे भी शॉप बन सकती है आने वाले टाइम में, अभी यहाँ पे कुछ बना हुआ नहीं है। एंड द मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट इज दिस गाची। You can see this. तो गाइस यहाँ पे बहुत कुछ है देखने लायक। आगे आम के भी पेड़ है ना, चले आगे। तो गाइस अब देख सकते हो यहाँ पे आम भी ऑलरेडी पक चुके हैं, पके नहीं है बट अच्छे हैं, बहुत सारे आम। अमरूद भी है गाइस। आगे जाएंगे तो हमें बहुत कुछ देखने को मिलेगा, मिर्ची का पेड़ से लेकर पता नहीं कौन कौन से पेड़। तो हमने सोचा हम आगे चल भी देते हैं और आपको अच्छे से दिखाते हैं। तो ये पूरी हमारी काची टाइप्स है। ओ तेरी, ओ तेरी, देख सकते हो कितना बड़ा आम है। चलो अब आगे चलते हैं, केले के पेड़ हैं। तो गाइस सांप से मुझे बहुत डर लगता है। सांप जहाँ पे भी हो मैं वहाँ कभी नहीं जाता, मुझे लगता है तो सांप है। भागो। भिंडी गाइस, ये भिंडी है। जामुन भी है गाइस इधर कहीं कहीं पे, हमें पता नहीं है अभी, थोड़ा वो हो रखा है। यहाँ पे बहुत ही खतरा भी हो सकता है, कुछ जंगली जानवर मिल सकते हैं। तो हम चलते हैं, मैं आपको अब जल्दी जाके वो छत दिखाता हूँ और हम इस वाले घर का टूर यहीं ख़त्म करते हैं, फिर हम अपने नेक्स्ट घर पे जाएंगे एंड वहाँ का मैं आपको फिर टूर देने वाला हूँ। तो जल्दी से चलते हैं पहले छत पे। तो यहाँ से है छत पे जाने का रास्ता, और आने वाले टाइम पे यहाँ पे भी कुछ कमरे वगैरह बन सकते हैं। अभी तो कुछ नहीं बना हुआ है, बट आने वाले टाइम में कुछ तो बन नहीं सकता यहाँ पे। एंड अभी बहुत ही अच्छी हवा चल रही है, जैसे कि आप देख ही पा रहे होगे, बारिश का मौसम हो रखा है। एंड यस, आपने वो तालाब नहीं देखा होगा क्योंकि वहाँ पे बहुत ही झाड़ी वाड़ियाँ थी, बट वो तालाब भी है, उधर से जॉइंट है। अगर आप इधर से जाते हैं तो वहाँ पूरा एंड तक पहले हम जा सकते थे क्योंकि उससे इतने घास नहीं होते थे बीच में, बट अभी कुछ ज़्यादा ही घास हो चुके हैं तो नहीं जा पा रहा हूँ उधर तक। पहले ऐसा होता था इधर, ये किसी और की प्रॉपर्टी है। और ग्रीनरी है चारों तरफ, मस्त नज़ारे। एंड आपको जो दिखाने वाला था अपना दूसरा घर, जो यहाँ से भी दिख जाता है, वो येलो कलर का जो आप देख पा रहे होंगे वहाँ पे, वही वाला है। तो हम वहाँ जाएंगे एंड मैं आपको वहाँ का
चलते ना, सो लेट्स गो। तो आपने वहाँ का टूर ले लिया है, मैंने आपको वो वाला दिखा दिया था ऑलरेडी होम टूर। अब मैं ये वाला होम टूर आपको देने वाला हूँ। और मैं सबसे बड़ी बात आपको बताना चाहता हूँ, जो हमारा घर है ना एकदम हाईवे के बीच है। आप देख सकते हो मेरे पीछे कितनी बड़ी रोड है, एकदम हाईवे के बीचों बीच हमारा ये घर है। और महिमा कुछ बताना चाहेंगे आप घर के बारे में? कुछ नहीं बताना? पहले तो आप ये हटाओ पीछे कपड़े लटके हुए तो अब बिना टाइम वेस्ट करें मैं आपको इस घर का भी जल्दी से रिव्यू देता हूँ, मतलब टूर देता हूँ, सॉरी रिव्यू क्या देना, रिव्यू तो भाई लाखों में एक घर है हमारा। करते हैं यहाँ से, जो कि ये प्यारे प्यारे फूल्स है। और यहाँ पे ना हमेशा फूल्स नहीं, फ्लावर्स यहाँ पे ना। एक्चुअली क्या होता है ना, ये फूल का जो पेड़ है यहाँ से दादी रोज अब मंदिर की पूजा के लिए फूल लेके जाती है, फिर भी इसमें फूल खत्म नहीं होते, रोज फूल आ जाते हैं। सही कह रही है ये तो सच है। और ये हमारा है बरांडा। ये दूरा है नहीं, ये बरांडा नहीं, ये दूरा है जहाँ पे लोग बैठते हैं और अंदर गर्मी लगती है। हाँ, जब यहाँ पे मच्छर आ जाते हैं रात को और लाइट नहीं होती तो बहुत ही गर्मी लगती है, तो हम वहीं बैठते हैं दूरे पे। तो यहाँ से शुरू होता है हमारा घर, जो यहाँ पर आप देख सकते हो। हाँ, सैलून का ये बताएंगे क्योंकि नहीं का सैलून है। चलिए जल्दी बताइए, जल्दी है ना। तो यहाँ पे गाइस आर भी लगा हुआ है, आप देख सकते हो, गाँव नहीं है। तो गाइस यहाँ पे हमारा जो पहला रूम आ जाता है, उसमें महिमा का, इनका नाम महिमा है, इन्होंने अपना पार्लर खोल रखा है एंड ब्यूटीक भी खोल रखा है। तो काफ़ी बढ़िया है ना, आप देख सकते हो, मैं भी। तो गाइस आगे बढ़ते हैं, फटाफट से, मेरा टाइम वेस्ट करें। और यहाँ पे आप सोचोगे क्या है, यहाँ पे कुछ नहीं है। यहाँ पे एक रास्ता जा रहा है जो कि छत से कनेक्ट होगा। मैं आपको जल्दी से वो छत भी दिखा देता हूँ, है ना। तो यहाँ से ऐसे दरवाजे होते हैं एक टाइप बड़ी। तो ये हमारी पहली छत हो गई। पहली छत मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि एक और छत भी है हमारे पास। तो यही है हमारी पहली छत, और वो जो आप सामने देख रहे हो दूसरी छत है। और ये ना ये चीज़ मुझे बहुत ही पसंद है यार, बचपन से ये जगह। जब मैं यहाँ पे पहले छोटा सा जब मैं आता था तो यहाँ पे मुझे बड़ा सही लगता था और मैं इसमें घुस जाता था अंदर। अभी तो ये फ़िलहाल बंद है और मैं इसमें घुस जाता था और इसी में रहता था। इट्स लाइक अ टेंट हाउस टू मी। तो मैं यहीं पे घुस जाता था और मज़े करता था। तो यहाँ से कितना प्यारा व्यू है, आप वो भी देख सकते हो। और बारिश का मौसम हो रहा है, कितना ज़बरदस्त मौसम है, क्या ही बताऊँ। और यहाँ से हमारा जो घर का बरांडा है वो आप देख सकते हो। हमारे यहाँ तुलसी जी का पेड़ और उधर पूजा भी हो रही है। हाँ हाँ हाँ, शंख की आवाज़ है। चलो जल्दी से नीचे चलते हैं। भाई हम वापस से नीचे आ चुके हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि ये बरांडा है, और मैं आपको ये दिखाया तो ये हमारा है मॉडर्न डे किचन। और ये मेरी दादी हाई कर दो। बाय नहीं करना था दादी, हाई करना था। कोई बात नहीं था गाइस। तो ये हमारा किचन है गाँव का। इधर आ जाता है हमारा एक और रूम, एंड ये हमारे भगवान जी। एंड ये सेम ऐसा रूम उस तरफ भी है, इसके दूसरी तरफ, मतलब दूसरी साइड। और सेम ऐसा रूम एक उस तरफ भी है, जैसा आप वहाँ देख पा रहे हो। मैं आपको ये भी दिखाना चाहता हूँ यार, ये मम्मी ने बनाया था। आप देख सकते हो मेरी मम्मी का नाम भी लिखा पे। और ये मम्मी ने कई साल पहले बनाया था, और ये मम्मी की जवानी की पिक्चर बनाओ। नाइस। और मैंने यहाँ पे किचन मिस कर दिया, वो भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे एक किचन भी है छोटा सा, जो कि पहले यूज़ होता था, अभी भी यूज़ होता है। और यहाँ पीछे सबसे लास्ट में, जैसा कि आप देख सकते हो, थोड़ा सा यहाँ पे स्पेस है। कुछ है नहीं रखा हुआ यहाँ पे, बट रख सकते हैं, या फिर आगे आगे घर भी बन सकता है यहाँ पे, है ना। और यहाँ पे बाथरूम से यार, बाथरूम गाँव के थोड़े गंदे होते हैं, बट इट्स ओके, हमारे तो थोड़े साफ़ हैं। और फाइनली हमारी ये दूसरी छत जो मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यही है। ओके,
तो गाइस आप देख सकते हो चारों तरफ से व्यू इस छत का, जो कि काफ़ी प्रेटी है एंड काफ़ी अमेजिंग है। सो आई होप आपको पसंद आ रहा होगा, और अगर आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना और सपोर्ट करना, क्योंकि हमारे जो ये व्लॉग है एंड जो ये होम टूर है यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। एंड ये लास्ट जगह थी जो मैं आपको दिखाना चाहता था। बाकी मैंने आपको सब कुछ दिखा दिया, मैंने आपको घर वाला घर दिखा दिया, मैंने आपको ये वाला घर दिखा दिया एंड अब बचा नहीं यहाँ पे दिखाने को कुछ। अगर आपने एक और हमारा घर है उस साइड, बट मैं वो नहीं दिखा पाया आपको, लेकिन मैंने वो आपको दिखाया है दूसरी वीडियो में। सो मैं उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, सो आप जाके देख लेना। एंड तो हम जल्दी से इस व्लॉग को हम यहाँ ख़त्म करते हैं, मैं ज़्यादा बड़ा नहीं करना चाहता इस व्लॉग को। एंड मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। एंड तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखना, खुश रहना, मज़े करना और जीते रहना।